جناز نے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام کے اگلے آور میں. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. غریب بےچارے کو تو دو ٹائم کی فکر, دو ٹائم روٹی کی فکر رہتی ہے, چور سربراہوں کے ناجائز کیسوں سے بچنے کی فکر رہتی ہے. بہرحال سربراہوں کو چوروں سے حصہ لینے کی فکر رہتی ہے. بہرحال اگر ہو سکے تو لالچ کو کم کر کے اعمال کو ٹھیک کرنے کی فکر کرنی چاہیے. اوکے جی, خدا جی. بہت اچھی بات, بہت شکریہ. بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں جو بار بار قرآن کے اندر بعض جگہوں پر طویل جو قصے ہیں انبیاء ما سبق کے, ان کو رکھا گیا تاکہ اس سے تم نصیحت حاصل کرو اور کر سکتے غور فکر کرو, اور بعض جگہ اشارتاً بات کی گئی ہے کیونکہ ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر تمام خشک و تر کا علم ہے. بعض بعض جو ملد ہیں, دہریے ہیں, بعض جگہ میں پوسٹیں پڑھتا ہوں ان کی اور وہ پوسٹ کرتے رہتے ہیں, اس کے اندر وہ طنز کرتے ہیں کہ اس کے اندر تمام خشک و تر کا ذکر کیسے ہے. اصل میں انہوں نے اس کی طہارت کو چھوا نہیں ہے, انہوں نے خود اس کے اندر تفکر کیا نہیں ہے, وہ خود اس کے اندر انہوں نے پیگیری کی نہیں ہے, انہوں نے اس کی تفاسیر مختلف علماء سے پڑھی نہیں ہے, انہوں نے محمد والے محمد سے اس قرآن کو لیا نہیں ہے. وہ کیا کریں, وہ کیا کریں؟ تو اس لیے وہ اس کے اوپر اعتراضات کرتے ہیں. اگر وہ ایک مرتبہ آ کر اس کو محمد والے محمد علیہ السلام کے در سے لیں اور پھر اس کے اندر تفکر کریں تو ان کے یہ ابہام دور ہو جائیں گے. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. علی موسی بھائی اور میری بہن کو السلام علیکم. محمد علی لندن سے بول رہے ہیں. جی محمد علی بھائی, خوش آمدید. آپ کا ٹاپک بہت اچھا ہے اور یہی بنیاد تھی جس کے اوپر رب تعالیٰ نے کائنات کا جتنا تخلیق کی تھی کہ میرے پاس پہنچنا ہے. تو اس کا قرآن پاک میں بار بار ذکر ہے اس کا, تفکر کرنا ہے. تو اس کی تعلیم آپ نبی پاک کے دور میں دی جاتی تھی, پھر اس کے بعد وہ انسان رب کو اور اس کے رسول کو پہچان لیتا تھا. یہ تعلیمات ممبر رسول سے ملتی رہی ہے, لیکن اس کے دروازے بند ہو گئے. یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ 90% کنٹریبیوشن ہے مسلمانوں کی سائنس کے اندر, کیونکہ وہ تفکر کرتے تھے. بے شک جس کے اوپر آج سائنس کھڑی ہے, یہ 90% آپ دیکھ لیں. میں اس کی انٹرنیٹ پہ چلے جائیں, آپ کو پتا چل جائے گا کہ جو لوگ تفکر کرتے تھے اس وقت کیا تھا. اسی طرح دیکھیں نا, یہ بڑا بہت بڑا ظلم ہے. یہ نہیں کہ مسلمانوں کی ممبر رسول سے ہوا, سب سے ہوا ہے. یہ جو گیلیلیو تھا, گیلیلیو, اس نے تفکر کیا تھا. چرچ نے کہا تیری جرت کیسے ہوئی کہ تو تفکر کرتا ہے, اس کو سزا دے دی گئی. یعنی کہ رب کو پہچاننا جو ہے, رب کی پہچان وہی ہے کہ جو جب رب کی کائنات کو دیکھتا ہے اس کو پہچانتا ہے, پھر وہ خود بخود کہتا ہے کہ ہاں یہ اللہ کا رسول سچا ہے, یہ اہل بیت ہیں, یہ رب جو کچھ تو نے بنایا بیکار نہیں بنایا. اسی کے اوپر آپ سٹیفن اوکن کی کتاب پڑھے, اس میں آخر میں وہ یہی کہتا ہے. وہ اس کے الفاظ یہ ہیں کہ کوئی ہے جو جس نے کیلکولیٹ کیا ہوا ہے اس پوری گیلیکسی کو, وداؤٹ کیلکولیشن, وداؤٹ میتھمیٹک یہ کلیپس ہو جائے گی. ہر چیز میتھمیٹکلی پڑی ہوئی ہے. تو یہ لوگ, جن لوگوں قوموں نے تفکر کیا آج وہ کہاں پہ ہیں, جن لوگوں نے تفکر کرنا چھوڑ دیا وہ آپ کے سامنے ہیں. تو ابھی بھی ہمیں سننے میں مل رہا ہے کہ جی سمندروں کی تہ میں نہیں جانا, ستاروں پہ, آسمانوں پہ نہیں جانا. یہ بہت بڑی غلطی کریں گے مسلمان. میں پھر آپ کو ہدایت ٹی وی پہ کہتا ہوں کہ ہمیں سمندر کی تہ تک بھی پہنچنا ہے اور ستاروں پہ کمن بھی ڈالنی ہے. یہ ہماری یہ ضروریات, اور جس کی تعلیم آپ نبی پاک نے اور اہل بیت نے, مولا کائنات نے دی ہے, اور اس راستے کو ہم نے نہیں چھوڑنا. یہ چھوڑا ہوا ہے ہم نے. ممبر رسول سے اس تفکر کی تعلیمات بند ہو چکی ہیں. کسی بھی مسجد میں مجھے بتا دیں کہ اس کے پاس ریسرچ لیبورٹری ہے. مسجد بنانے کے لیے کہیں گے کہ یہ $5,00,000 ہمیں چاہیے, یہ £5,00,000 چاہیے ہمیں مسجد بنانے کے لیے. اس مسجد میں جا کے دیکھ لیں, ایک ریسرچ لیبورٹری نہیں ہے. مولا کائنات کے جب ممبر رسول پہ بیٹھتے تھے تو کچھ بھی نہ ہونے کے باوجود وہ کہتے تھے کہ پوچھو مجھ سے. لوگوں نے یہاں تک بھی پوچھ لیا کہ کون سی, جو کہتے سننے میں بکوں میں ملتا ہے, کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں جو انڈے دیتی ہیں, کون سی ایسی چیزیں بچے دیتی ہیں. تو ان کی نشانیاں بتائی گئی.
ये रिसर्च लेबॉरेटरी थी मदीना की, जब मिंबरे रसूल पे जब मौला कायनात बैठते थे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बैठते थे, तो ये तफक्कर और ये अपना आगे की तरफ जमाने को लेकर चलते थे। तो इसीलिए हमारी जो है ना, ये जो क्या कहते हैं लेवल ऑफ थिंकिंग जो है हमारी, इसके दरवाजे अली भाई हमारे बंद कर दिए गए। तो इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी वो कौन सी है, ये है मिंबरे रसूल, जिसकी मैंने भी कह दिया। तो अब उसके बाद हमारे हुक्मरान हैं, हुक्मरानों को ये नहीं पता चल रहा कि इसकी हमारी कौम का जो सबसे जड़ा एलिमेंट जो है, नहीं सोचते, नहीं तफक्कर करते कि हमारा जो है, अगर हमें तरक्की की तरफ नहीं जाने देते, हमें रब की जो कायनात है उसकी रिसर्च नहीं करने देते, हमारी रास्ते में, तालीम के रास्ते में कौन सी रुकावटें हैं, वो जागीरदार है, नहीं खत्म करते उसको, अपनी असेंबली से कोई ऐसा लॉ नहीं बनाते कि, क्योंकि वो स्कूल नहीं खुलने देता, थॉट ऑफ आपकी थॉट ऑफ लेवल थिंकिंग जो है ना उसको बढ़ने नहीं देता। तो ये एलिमेंट जो है, ये इनके ऊपर आपको सोचना पड़ेगा। और मिंबरे रसूल के हो सकता है कि अगर आप इस्लाह करें, ईरान में तो हो रहा है, मैं सुनता हूँ कुछ उलमाजिन को वो ऐसी बातें करते हैं जिससे स्टूडेंट्स अपनी वो तालीमात लेते हैं, फिर वो लेबॉरेटरी बनाते हैं, रिसर्च कर रहे हैं और उसके ऊपर तहकीक हो रही है, ये चल रहा है सिलसिला। लेकिन मेजोरिटी में हमारे मिंबरे रसूल से यही हमें मिलता है कि पैगाम मिलता है कि काफर लोग चांद पे चले गए, ये झूठ बोलते हैं, क्योंकि चांद जब खजूर की शाख की तरह हो जाता है, वहां पे तो पांव रखने की जगह नहीं होती। तो ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ये तालीम अभी भी मिंबरे रसूल से दी जा रही है। भाई रब ताला नहीं मिल सकता आपको, नहीं मिल सकता जब तक आप तफक्कर नहीं करेंगे, बेशक ऐसे है। इसके बाद रब आपको जब मिलेगा, भाई ये सुन्नत भी है अली भाई, ये मैं अपनी तरफ से, आप नबी पाक की जिंदगी में, मक्का की जिंदगी और क्या कहते हैं अपना गारे हरा में, ये क्या करते थे वहां पे बैठ के, भाई ये देख लें कि सारा दिन वहां पे बैठे थे, कई कई दिन भी बैठे रहते थे। आगे आपका इवन आप, तो कहने का मकसद यही है कि मुसलमानों ने ये तफक्कर करना छोड़ दिया। मुसलमानों आपकी कंट्रीब्यूशन है 90%, वापस आ जाओ, दुल्हिया बेरा दा कुछ नहीं जे गया, आज से शुरू कर दो। अगर मसाजिद आपने अपनी मसाजिद में तालीमा देने के साथ साथ अमाम बारगाहें तालीम देती हैं, उसके साथ उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए रिसर्च लेबॉरेटरी ऑन द स्पॉट बना दें, छोटी छोटी लेबॉरेटरी दे दें, इंशाल्लाह ताला हम आगे की तरफ जाएंगे। और हुकूमत पाकिस्तान से मेरी दरख्वास्त है कि खुदा के लिए ये इतना सख्त लॉ बना दें कि जो लोग, जिन लोगों ने गाय भैंसे स्कूलों के अंदर बांधी हुई हैं, उनकी सजा सख्त से सख्त तार होनी चाहिए, क्योंकि ये मुल्क के लोग गर्दार हैं, क्योंकि ये हमें तफक्कर नहीं करने देते और ना आगे की तरफ चलने देते हैं। इंशाल्लाह ताला हम चलेंगे इंशाल्लाह ताला। अब मुझे पूरी उम्मीद है पाकिस्तान से, मेरे दिल की ख्वाहिश है, जब मैं जाऊंगा पाकिस्तान एक महीने दो तीन वीक के बाद जा रहा हूँ, इंशाल्लाह ताला जो कुछ मैंने देखा है, समझा है, सोचा है, वहां पर कोशिश करूंगा कि मैं उनको भी जगाने की कोशिश करूँ, हुक्मरानों को भी और आवाम को भी। तो ये मेरी भी ड्यूटी है, आपकी भी ड्यूटी है, हमारी ड्यूटी अपनी पूरी कर रहा है। अल्लाह ताला हमें तफक्कर करने की कोशिश तफीक अता फरमाए और हम उस मकाम पे पहुंचे जिसके जिसका ख्वाब नबी पाक और मौला कायनात ने देखा था। जज़ाकअल्लाह मौला खैर अली भाई और मेरी बहन मुझे टाइम देने का, बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम अली भाई, बहुत उम्दा गुफ्तगू की और इसी की जिम्मे में मौला का एक दो कॉल मुझे याद आ रहे हैं। एक जगह पर मौला अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अपनी सोचों को पानी के कतरों से भी ज़्यादा या कतरों की तरह से शफाफ रखो, क्योंकि सोचें मिलकर एक पाकीज़ा माशरे को तश्कील देती हैं। अब इसको अब देखें ना कि इमाम का जो कलाम है ना, वो अब मतलब कहाँ से दुनिया लाएगी, ऐसे वो कलाम लाएगी कहाँ से, क्योंकि इंसान की परवाज़ वहाँ तक नहीं है। हमें तालीम दे रहे हैं, हमारे मदर्रिस हैं, हमने उसके अंदर गौर व फिक्र करना है। एक जगह पर इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर तुम किसी के दिल के हालात मालूम करना चाहते हो, बहुत जस्तजू होती है लोगों कि फ़लाँ आदमी मेरे बारे में क्या सोचता है, तो अपने दिल के तो अपने दिल से उसके बारे में पूछो कि तुम अपने दिल के हालात मालूम करो कि तुम्हारे दिल में उसके लिए क्या सोच है। ये ऐसा एक कनेक्शन है कि जिस तरह से हम जो सोचते हैं वही तो सोच डेवलप होती है, माशरा वैसे ही बनता है। अगर मेरे जहन में किसी के लिए सांप और बिच्छू बैठे हुए हैं तो कैसे हो सकता है कि वो मेरे लिए बड़े बेहतरीन जज्बात रखता हो, वो भी इसी माशरे का हिस्सा है। हमने इन सोचों को
इन रेज को हम ही ट्रांसफ़र करते हैं ना, जब हम सोचेंगे तो ये रेज उधर भी जाएंगी और उसको भी, उसके जहन को भी आलूदा करेंगी। अगर हम अच्छा सोचेंगे उसके जहन को भी खुदा क्या देखे, खुदा ने इशारे दिए ना इसको, वसवसे शैतानी का नाम दे दिया। जब हम उसमें मुब्तला ही नहीं होंगे, हम अगर अपने परवरदिगार की तहारत को बयान करते रहें और उसकी बड़ाई को और उसकी बुजुर्गी को बयान करते रहें, तो क्या होगा, हमें उसका अच्छा सिला मिलेगा। सामने वाले के दिल में भी खुदा जो है वो एक बुजुर्गी और हलम को पैदा करेगा, उसके अंदर भी जो है वो हमारे लिए नेक जज्बात को खल करेगा। हमने कभी सोचा कि हम बात करते हैं माइंड और ब्रेन की, तो एक चीज़ है जो कि दिमाग है, सामने रिसर्च होती है उस पर, वो देखा जा सकता है, छुआ जा सकता है। ये जो हमारे दिमाग में ख्यालात आते हैं, ये कहाँ से ड्राइव होते हैं, हमने कभी, बहुत कम लोग इसके ऊपर गौर करते हैं। बाज़ दफ़ा हम कहते हैं कि बड़ा अच्छा हुआ ख्याल आ गया, मतलब मैं ये चीज़ भूल गया था। ये ख्याल कहाँ से आता है? हमें परवरदिगार की तरफ रुजू करना चाहिए। ये ख्याल वहाँ से आता है, वसवसा शैतान की तरफ से आता है, उसको रद्द करना चाहिए। इन तमाम चीज़ों पे हमें गौर करना चाहिए, ये तहारत से ही मुमकिन हो सकेगा। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम भाई, मैं एक मिनट के लिए आया हूँ, फिर हाजिर हुआ हूँ। जी नकवी साहब फरमाइए। आप सोच की बात कर रहे थे, तो मैं समझता हूँ कि इंसान की सोच का, उसका चेहरा उसकी गमाजी करता है इंसान की सोच की। जिस तरह के इंसान की सोच होगी, चेहरे के ऊपर जो कद्दोखाल होंगे उसकी सोच के मुताबिक बनते जाएंगे। यानी चेहरा उसकी नुमाइंदगी करता है उसकी सोचों की। और जहाँ तक इंसान की जिंदगी का तल्लुक है, मेरे भाई मैंने बात की थी कि दुनिया में जिंदगी तो जानवर भी गुजार जाते हैं, परिंदे भी गुजार जाते हैं, उनके लिबास भी हैं बड़े खूबसूरत और परमानेंट होते हैं। उनका घर देखो भी है, कैसा परिंदा है कि जिसका घर एक टहनी के साथ होता है, लेकिन वो हवा है, अंधेरी है, तूफान है, लेकिन वो नहीं गिरता। जिसका मतलब इतना मजबूत घर बनाता है, वो इतनी अकल रखता है, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला ने उसे जानवर और परिंदों को अशरफुल मखलूकात नहीं करार दिया और इंसान को अशरफुल मखलूकात करार दिया। तो जिसको अशरफुल मखलूकात करार दिया, उसको ये भी सोच बूझ दी कि उसके लिए गलत क्या है और सही क्या है। और इसके बावजूद अगर इंसान अपने सही और गलत की तमीज ना कर पाए और फिक्र ना करे इस बात की और ना सोचे इस बात का, तो इसका मतलब है कि वो जानवरों से भी बदतर है। उसने जो जिंदगी गुजारी है वो जानवरों से भी बदतर गुजारी है। और मैं ये समझता हूँ कि इंसान की सोच का मयार जो है ना, वो ही उसकी शख्सियत का निखार करता है। अगर इंसान की सोच का मयार अच्छा हो और उसका तफक्कर अच्छा हो, तो इसका मतलब है कि उसकी शख्सियत पे निखार आता है और कम्युनिटी और खानदान और हर चीज पे उसकी इज्जत होती है उसकी सोच के मुताबिक। अगर गंदी सोच रखेगा, तो इसका मतलब है कि माशरे में रहने के काबिल नहीं है, लोग उसको दुत्कार देंगे, लोग उसको पीछे हटा देंगे। तो मैं समझता हूँ कि सोचना, तफक्कर करना इसी बात का है। तफक्कर उस बात पे करो जो तुम्हारे लिए बेहतरी का रास्ता पैदा करे। तफक्कर उस बात पे ना करो कि तुमने कितने पैसे कमाने हैं और कितने पैसे हलाल हैं और कितने हराम हैं, और हराम को आप इतना ज्यादा उस पर फिक्र करें कि 10 रुपया भी हराम के चले जाए तो तुम फिक्र में ही मारे जाओ, और हलाल की बात आए तो तुम एक पैसा कमाने के लिए भी उस तरफ ना ध्यान रखो। और जैसे आज आपके हालात, आपने पहले भी बताया था कि 7-7 हजार कनाल के महलों में रहने के लिए फिक्र में तुम हो, लेकिन ये नहीं जानते कि ये महल यहीं रह जाएंगे, इसके पास तो सिर्फ वो 6 फुट की जगह ही कवर ही होगी, जहाँ पे उसने जो कुछ कमाया वो बिच्छू सांपों के जरिए शक्ल में तुम्हारे सामने आ जाएगा। तो खाली हाथ लेके जाओगे तो तफक्कर करो कि जो साथ लेके जाना वो तुम्हारा क्या है, राह क्या है, खुदा को क्या मुंह दिखाना है, क्या मुस्तरोज कैसे खड़ा होना है खुदा के सामने, इसका तफक्कर करो, ना कि महलों का फिक्र करो और लोगों का खून चूस के दौलत इकट्ठी करो जो तुम्हारे लिए सांप और बिच्छू का किरदार अदा करेगी। थैंक यू जी, मेहरबानी, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया नकवी साहब। और इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का भी जो है वो वक्त बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। सबसे पहले हम शुक्रिया अदा करेंगे, मशकूर रहेंगे कि मिर्ज़ा हुसैन साहब, साहब ने प्रोग्राम में शिरकत की, बेहतरीन कुरानी इस्तदलाल और आम मासूमीन अलैहिस्सलाम की बेहतरीन अहादीस की तरफ हमारी तवज्जो दिलाई, और तमाम सभी कॉलर्स का। और बिल्कुल जाते जाते हम एक आखिरी कॉल को शामिल कर लेते हैं, मुख्तसर सी कॉल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम मदद बहन का सलाम। माजिद मुसावी साहब अमेरिका से, फरमाइए। इबादत करता हूँ, आप सबको शरीक करता हूँ, खुदा पंजतन के सबसे सब खुश रखे, रखे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर,
رسالة يا رسول صلى الله، الله عليه وسلم. نار حيتي يا يا علي علي، نار خيبري يا علي، علي نار صدري يا علي، دم دم علي علي، دم دم علي علي، هر دم علي علي، هر دم علي علي. اللهم صل على محمد وعلى محمد، حسينيا زنداباد، زنداباد حسينيا زنداباد، زنداباد يزيديت مرداباد، مرداباد يزيديت مرداباد، مرداباد هدايت تي في زنداباد. زنداباد شكريا يا علي مدرس بدتن نفاق كي امانت درس بوخ معاجد مسلم نرجسي. بہت شکریہ، جزاک اللہ ماجد مصطفی شکریہ. صاحب آپ شامل ہوئے، آپ بھی اور تمام کالرز کا ہم ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کریں گے کہ مختلف جہتوں کے ساتھ بہترین گفتگو ہوئی، اور اس وقت ہمارا وقت بالکل جو ہے وہ ختم ہو چکا، ختم ہو گیا. جی بالکل ناظرین، غور و فکر کرنا جو ہے اس سے اس ٹاپک کا مقصد یہ تھا کہ ہم چھوٹی سی چھوٹی چیزوں پر اللہ تعالیٰ کی جو تھوڑی سی چھوٹی حکمتیں ہیں، چھوٹے سے چھوٹے جو تخلیق ہے اس کے اوپر غور کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم معرفت کی جو پہلی سیڑھی ہے اس پر ضرور قدم رکھ سکیں کم از کم. اور ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اب ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.